के समय कुछ लोग उठते हैं तो उनको छींके आना शुरू हो जाती है। उसको डॉक्टर एलर्जी कहते हैं, नाक से पानी आना या ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। तो कभी कभी डस्ट यानी धूल के कण हो जाते हैं, तो उस समय भी स्थिति बिगड़ जाती है, छींके आना। और इसको कभी कभी डॉक्टर लोग साइनस भी करते हैं। साइनस के बाद सीनस होता है, और यह साइनस रोग बहुत हानिकारक है। कोई कहते हैं नाक की हड्डी बढ़ गई, कोई कहते हैं कि मांसपेशी में चढ़ गया। तो याद रखिए, कपालभाति तो कीजिएगा ही कीजिएगा। सुबह उठते ही बिस्तर पर आप रहे उसी समय भरपेट पानी पिए। यह तो निश्चित आदत डाल लें, आपसे जितना पानी पी के बने कम से कम आधा लीटर तो पिए। और इसके बाद में आप सुबह उठते ही ऐसे दोनों हाथ को रगड़िए, खूब तेजी से रगड़िए, खूब जिसमें अग्नि पैदा हो जाए। खूब इतना रगड़िए कि अग्नि पैदा हो जाए, और इस पे ऐसे ताली दीजिए। फिर इसके बाद में आप इसको खूब घसीट के रगड़िए ऐसे, और अपने हाथ से लेकर के माथे से लेकर के ऐसे पूरा घुमाइए, ऐसे घुमाइए, इसको खूब रगड़िए, खूब रगड़िए, इतनी रगड़िए, इतना रगड़िए कि इसमें खूब गर्मी पैदा हो जाए। और ऐसे फिर रगड़िए, खूब रगड़ करके ऐसे कीजिए। इसके बाद आप नित्य क्रिया करके कपालभाति कीजिए। बहुत बढ़िया से आपका साइनस ठीक हो जाएगा और छींके आना बंद हो जाएगी। वैसे तो बहुत नियम है इसके, लेकिन याद रखिए, कुछ लोग बताते हैं एक्यूप्रेशर वाले, ये भाग हार्ट का है, तो ये भाग किडनी का है, तो ये भाग लीवर का है। ऐसे एक्यूप्रेशर आपका इससे सब एक्यूप्रेशर हो जाता है। देखिए, इसको रगड़ेंगे ना तो आपकी हथेली के संपूर्ण भाग में गर्मी पैदा होगी और एक्यूप्रेशर भी होगा। और ऐसे बजाएंगे तो फिर इससे ब्लड सर्कुलेशन भी होगा और आप फिट हो जाएंगे। ये क्रिया नित्य, रोज, प्रतिदिन सुबह के समय बिल्कुल बिस्तर पर उठते ही करने का प्रयास कीजिए। धन्यवाद।